गाइस आज की वीडियो में बात करेंगे एमरोक्स एलएस सिरप के बारे में, जो कि आपको एक 100 ml की बोतल में देखने को मिल जाता है। और बात करते हैं इसके कंटेंट की, तो गाइस इसके अंदर आपको लीवोसल्बूटामोल, सल्फेट, एम्ब्रोक्सोल, हाइड्रोक्लोराइड आदि की फॉर्म में देखने को मिल जाता है। और गाइस बात करते हैं इसके फार्मा की, तो ये आपको लीफोर्ड फार्मा का देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ बात कर लेते हैं इसके यूजेस की, तो इसका हम बहुत ज़्यादा यूज मलगम वाली खांसी के लिए करते हैं, जैसे कि कफ वगैरह या फेफड़ों में मलगम जम जाता है, तो इसके लिए हम इसका यूज करते हैं। तो गाइस वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।